Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see. तो फाइनली 2 दिन के बाद अभी फ्लिपकार्ट से ऑर्डर आ गया है एंड इट इज बिगर देन आई एक्सपेक्टेड। टू बी ऑनेस्ट मुझे ऐसा लगा नहीं था कि 2 दिन में यहाँ पे शिप कर देंगे, लेकिन इस बात को ध्यान में रखते हुए कि नैरो प्लेस से मेरा घर बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ये यहाँ पे पहुँच गया 2 दिन में। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि उन लोगों ने एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट दिखा रखी थी 31 तारीख और आज है 29, तो इट इज़ गुड। अभी क्या है कि मैं इनकी पैकेजिंग देख रहा हूँ क्योंकि अभी तक मैंने यूट्यूब पे रिव्यूज़ देखी थी, बहुत ज़्यादा इनकी तारीफ हो रखी थी पैकेजिंग, एंड मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पे हकीकत में आपको यार कितनी सॉलिड पैकेजिंग है। मुझे नहीं लगता कि NZXT का जो H5 10 केस है वो इतना बड़ा है, लेकिन इन लोगों ने जो बाहर से पैकेजिंग कर रखी है उससे काफ़ी बड़ा हो गया है। तो अभी से ओपन करते हैं। ये देखो इन लोगों ने ये जो इस जगह पे फसला, इन लोगों ने इस जगह पे ये देखो ये स्ट्रैप्स लगा रखे हैं, ये कितने ज़्यादा टाइट हैं। ये देखो इन्हें आप ऐसे ही किसी भी सीजर से नहीं काट सकते, जिससे पता लगता है कि ये अपने कस्टमर की कितनी ज़्यादा सोचते हैं। टाइम लगने वाला है। ये बबल रैप इन्होंने कर रखा है, ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि ये लोग जो डिलीवरी वाले होते हैं इनसे मेरा बहुत ज़्यादा बुरा एक्सपीरियंस रहा है आज तक, क्योंकि ज़्यादातर मेरे प्रोडक्ट डैमेज हो जाते हैं। इसलिए मैं ज़्यादातर उनके स्पेस मंगाता हूँ। जो भी मुझे क्लाइंट्स मेरे प्रोडक्ट भेजते हैं उनमें मुझे ज़्यादातर 3 या 4
जरा इस तरफ देखो, यहाँ पे इन लोगों ने कितनी सारी पैकेजिंग करी हुई है। मतलब ये एक लेयर के बाद इसे छोड़ सकते थे, लाइक दूसरे जो लोग करते हैं, अमेज़ॉन करता है, लेकिन इन लोगों ने लिटरली टाइम लिया और इसे अच्छे से पैक किया। और इससे ज़्यादा अच्छे से मैं इसे ओपन नहीं। अभी भी इसका जो पहली लेयर है वही ऑफ हुई है, जो कि थी बबल रैप की। यहाँ पे हार्ड ये कार्डबोर्ड लगा रखा है इन लोगों ने। यहाँ पे फोम है, काफ़ी सारी फोम है। जैसा कि मैंने सोचा था, जो H510 केस है वो इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसलिए इन लोगों ने जो यहाँ पे इतने बड़े बड़े ये पिंस लगा रखे हैं ताकि कहीं पे भी ना जाए। वैसे इतना ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि वैसे भी कहीं नहीं जाने वाला था। अभी क्या है कि 15 मिनट हो चुके हैं, उसके बाद यहाँ पे देखो ये सब हमने इतने टाइम में निकाला। और आप यकीन मानो, मेरे हाथ में 3 या 4 बार सुहेल, यहाँ पे सुहेल के यहाँ पे 3-4 बार पिन लग चुकी है। तो थोड़ा सा कंसिडरेबल हमें होना चाहिए था, लेकिन हम नहीं हुआ। लेकिन इससे मैं बड़े बदतमीजी से निकालने वाला इसको। आई डोंट रियली केयर अबाउट दिस वन। इसे काटने का मज़ा ही कुछ है। और मैं नीचे का टेम्पर्ड ग्लास भी नहीं काटना चाहता, तो थोड़ा सा रखना पड़ेगा। वो फाइनली यार निकला तो कुछ। और ये लास्ट स्लाइस है। ये NZXT का लोगो देखने के लिए मैंने इतना शुरुआत किया है, NZXT। इससे आपको मालूम पड़ गया होगा कि इसके अंदर क्या निकलने वाला है। तो बस अभी से करते हैं। शायद एक फाइनल स्लैश होगा। अब हमें फाइनली हमारा पीसी देखने को मिलने वाला है। बहुत ध्यान से देखना। क्या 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 यार सुहेल भाई, ये क्या है यार? देखियो, एक और पैकेजिंग। कम ऑन यार, बिट कार्ड करते रहो। ये हमारा इनवॉइस है, सीगेट की SSD टोटल बताओ यार, टोटल। ओहो, इन लोगों ने यहाँ पे जो बेंचमार्क इन्होंने टेस्ट किए हैं और जिन्होंने 12 घंटे का टेस्ट लेते हैं उसका ही बता रखा है। CPU मिनिमम 42 डिग्री सेल्सियस, और इसके जितने भी टेस्ट वगैरह हैं RTX 3060 के, SSD रैम वगैरह सबके पास यहाँ पे लिखे हुए हैं इन्होंने। सेकंड नंबर पे शायद ये हमारा इनवॉइस है 1,26,000 का, और फॉर रिटेल LP सब इन्होंने अलग अलग हर चीज़ के प्राइसिंग बताए, जो कि आपको अगर आप लोग नेहरू प्लेस में जाओगे तो वो लोग ऐसे लिख देते हैं कि चलो 8GB कैबिनेट और RTX 3060, लेकिन आपको RTX 3060 की वो प्राइसिंग अलग से नहीं बताने वाला है। ये गाइस RTX 3060 का हमारा बॉक्स भी दिया हुआ है इन्होंने। मुझे इसकी उम्मीद नहीं थी कि हमें सारे बॉक्स देंगे, लेकिन यह एक अच्छी बात है, क्योंकि ये आगे वारंटी जब आप क्लेम करते हो तो उसके लिए काफ़ी काम आता है। मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ठीक है। ये पावर सप्लाई, मदरबोर्ड, हाँ ये हमारा मदरबोर्ड। मैंने देखा इसे कि YouTube में लोग इसे कैसे ओपन करते हैं। वो लोग इसे इस तरीके से पहले उल्टा करते हैं, फिर इसे ओपन करते हैं। तो शायद अरे यार, This one is mine. अरे This is for me. हाँ तू ले लियो ये, लेकिन यार बिट कार्ड मुझे इसकी उम्मीद नहीं थी लिटरली। एक्सेल भाई, एक मिनट, दिस इज एक्सेल। थैंक यू सो मच बिट कार्ड, इसके लिए आपने मुझे टी-शर्ट दी है, क्या बात है। This is just marketing trick. ओके सुहेल भाई, बस हमें अपना कंप्यूटर निकलने वाला है बस। इसके नीचे टेम्पर्ड ग्लास है, इसलिए मैं इसको ज़्यादा कोई प्रेशर अप्लाई नहीं करूँगा। एंड दिस इज द फाइनल। हाँ, ये दूसरी साइड है। शेड सिर्फ और सिर्फ इतने से पैकेज में हमने इतना कुछ मैस कर दिया है यहाँ। तो आप देख सकते हो कितने अमाउंट की पैकेजिंग आपको यहाँ पे मिलती है।
इसे निकालने के लिए हमें इसे ओपन करना पड़ेगा। अभी मैंने इसे साफ़ करने के लिए थोड़ा सा निकाला और मैंने देखा यहाँ पे शायद एक क्रैक जैसा कुछ है। मुझे पक्का नहीं पता कि ये क्रैक है या नहीं है, लेकिन एक बार पहले मैं इसे यहाँ पे लगा के देखूँगा। फिर उसके बाद इसका जो इसके ऊपर एक मैंने देखा है पॉलीथीन लगी होती है, उसका शायद ये कुछ नुकसान हो। लेकिन अगर ये चीज़ टूटी हुई है तो यार ये तो बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है यार इतनी तारीफ। Okay, so you lucky man. थैंक गॉड, आई एम सो लकी यार। बच गए यार, बच गए, कसम से बच गए। अभी इसे साइड में रख देना और अभी इधर देखो, हमारे पास 2-3 चीज़ें और हैं अनबॉक्स करने के लिए, तो इस कमीने ने अभी अनबॉक्स करी है मेरे बिना। इस टाइम पे इस प्राइस में मुझे लगता है कि बेसिक मॉनिटर अगर आपको चाहिए तो इससे बेहतरीन This कोई is नहीं है। so देखो premium. यार इसके 1 लाख से ज़्यादा के आईफोन से ज़्यादा पतला है ये हमारा बेस में आपको मिलता है यहाँ पे लेनोवो की ब्रांडिंग। पीछे थोड़े से क्या नाम है ये इंस्ट्रक्शन, जिन्हें कोई घंटा नहीं पड़ता, मैं भी नहीं पढ़ने वाला हूँ। यहाँ पे इसे रखते हैं, यहाँ पे मिलेगा मैं स्टैंड, क्या था स्क्रूज और एक एलन की। इन लोगों ने दिए हैं, ये दिए है ये अमेरिकन सॉकेट और ये है इंडियन सॉकेट। तो मुझे ये मालूम कि ये किस लिए और ये किस लिए, देखते हैं शायद दोनों में से एक यूज़ होगी। इन लोगों ने प्रेफरेंस के लिए मैं दी हुई है। तो अभी क्या है कि सेटअप कुछ लग रहा है इस तरीके का। अंदर में सारी वायरिंग वगैरह कर रहा हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ इसका फाइनल लुक, इसे टर्न ऑन करके।